ब्रदर ये क्या हो गया? मिक्सिंग इज गोल्ड। पुराने दिन याद आ रहे हैं लगते हैं। हो गए मक्खी तो नहीं मार रही। दिन थे यार, मक्खी को मारते थे, मक्खी परेशान करती थी इनको। पुराने दिनों को याद करके सबके साथ एक दिन ऐसे होने वाला है। एक दिन हम भी बूढ़े होंगे, आप भी बूढ़े होंगे, हम भी बूढ़े होंगे भाई। मक्खी के प्रति प्रेम देखो इसका, मक्खी को अलग से टुकड़ा दे दिया काट के। वाह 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 वाह।